अस्सलाम वालेकुम। ये हमारे पास एक जापानीज़ हीटर आया है रिपेयर होने के लिए। इसके अंदर फ़ॉल्ट बिल्कुल सिंपल सा है। फ़ॉल्ट ये है कि ये 2 से 3 मिनट चल के फिर ये बंद हो जाता है, ऑटोमेटिकली ऑफ हो जाता है। इसके अंदर फ़ॉल्ट जो है वो फ़ॉल्ट नंबर है 62, एरर नंबर 62 जो है वो इसके अंदर फ़ॉल्ट है। अक्सर हीटर्स के अंदर जो है ये फ़ॉल्ट आ रहा है आजकल। इसका बिल्कुल आसानी से बहुत बेहतरीन इसका हल है जो मैं आपको इस वीडियो के अंदर बताऊंगा। वीडियो को आपने एंड तक देखना। बेसिक जो ये हीटर है ना जी, ये है गैस वाला हीटर, और इसके साथ पीछे बैक साइड पे यहाँ पे इसकी गैस जो है उसका पाइप अटैच किया जाता है, और ये इसकी 110 वाली सप्लाई है, और उसके साथ ये इसकी वायर है। ये सप्लाई का काम या इलेक्ट्रिसिटी का काम जो है वो इसके अंदर एक ब्लोअर लगा होता है जिसके ज़रिए इसकी जो है वो हीट बाहर निकलती है। तो इसको रिपेयर करते हैं। रिपेयर करना बिल्कुल आसान है। ये जो आपके सामने ये इसका ये फ्रंट कवर है वो नज़र आ रहा है आपको। ये आपने फ्रंट कवर आसानी से उतार लेना है। इसके सामने ये जाली के अंदर 2 इसके स्क्रू लगे हुए हैं, वो हम अब इसके खोलेंगे। खोलने के बाद ये फ्रंट कवर जो है उतार के फिर आपको इसके अंदर जो एरर नंबर 62 है उसको हल करने का, उसको ठीक करने का तरीक़ेकार जो है ना वो आपको बताते हैं अभी। इसके हमने दोनों पेज जो हैं वो अलग कर लिए हैं। अब इसका टॉप कवर उतारने का बिल्कुल आसान तरीका है। आपने इसको थोड़ा सा प्रेस करना है। ऐसे आप प्रेस करेंगे इसका जो कवर है वो बाहर को आ जाएगा। इसका कवर हमने बिल्कुल उतार दिया है। इसके अंदर जो 62 का एरर है वो इस वजह से है कि जो ब्लोअर है ये बिल्कुल नॉर्मल घूमता है, बिल्कुल नॉर्मल मूव करता है, लेकिन ये थोड़ा सा जाम हो चुका है। जाम होने की वजह जो है इसके अंदर ये इधर एक बुश होता है यहाँ पे, वो आप देख रहे हैं इसकी शाफ्ट पंखे की, ये ब्लोअर की, उसके साथ एक बुश है और एक इस तरफ मोटर के साथ बुश होता है। ठीक है, इन दोनों बुश के अंदर जो है आपने थोड़ा थोड़ा ऑयल देना है। ऑयल देने की वजह से ये बिल्कुल रवां हो जाएगा, बिल्कुल आसानी से घूमना स्टार्ट हो जाएगा। फिर इसके अंदर जो 62 वाला एरर है वो ख़त्म हो जाएगा। अब मैं आपको इसके अंदर ऑयल लगा के आपको अभी चेक करवाता हूँ। ये हमारे पास ऑयल है। इस बोतल के ज़रिए हम इसकी जो शाफ्ट है उसके ऊपर ऑयल लगा रहे हैं। ऑयल हमने लगा दी है। अब इसको थोड़ा थोड़ा आपने हाथ के साथ इसको मूव करना है, घुमाना है, ये बिल्कुल रवां हो जाएगा। इस तरफ जो है इसका ऑयल लग चुका है। अब इसका ये दूसरी तरफ हम ऑयल लगाएंगे। इस तरफ भी ये मोटर की बैक साइड पे हमने ऑयल लगा दी है। पंखे की स्पीड जो है वो पहले से ज़्यादा हो चुकी है। अब हाथ से इसको मूव करने से, घुमाने से भी ज़्यादा देर ये घूम रहा है। अब मैं आपको इसको चला के चेक करवाता हूँ। अब मैं इसको ऑन करता हूँ, यहाँ से ऑन हो चुका है और इसका पंखा जो है वो चलना स्टार्ट हो चुका है। ये आप चेक करें। इसके अंदर जो 62 वाला एरर है ना जी, उसका हल यही है जो मैंने आपको इस वीडियो के अंदर चेक करवाया है। इसका जो मैंने इसको रिपेयर किया है। ये जो हीटर है हमारा बिल्कुल ओके हो चुका है। आज की इस वीडियो में इतना ही। इंशाल्लाह हाज़िर होंगे नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।